बंदे हैं हम उसके, हम पे किसका जोर, उम्मीदों के सूरज निकले चारों ओर, इरादे हैं फौलादी हिम्मती हर कदम, अपने हाथों किस्मत लिखने आज चले हैं हम। आधा बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आप सबका उर्दू मुअल्लिम खान जाहिद। तो एक बार फिर मैं आप सबका दिल से इस्तकबाल करता हूं जेके बोसवाला की गन शॉट सीरीज में। तो मुझे उम्मीद है बच्चों, अभी तक हमने जो नसर का हिस्सा पढ़ा था, दास्तान, नावल, खाका, अफसाना, इंशाया, वो आपने पढ़ा भी होगा, वो आपने अच्छे से याद भी किया होगा। उसके बाद हमने गजलियात का जो हिस्सा है वो मुकम्मल किया, आपने अच्छे तरीके से समझा होगा। अब सवाल ये है, सर आपने कहा था कि जो पहले 5 असबाक हैं इसमें आपको लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आते हैं, इसमें आपको तमाम असनाफ आती हैं। अब सर जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है वो कहां से आते हैं? सर आपने ये भी कहा था कि जो गजलियात हैं इनमें क्वेश्चन नहीं आते हैं और इनमें जो है सिर्फ एक क्वेश्चन आता है, वो है अशआर की तशरीह। बिल्कुल आप सबने सही सुना। और अब मैं आपको बताऊंगा कि जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है वो कहां से आते हैं। आज जो हम पढ़ने वाले हैं बेटा, आज हमारे सबक का जो उन्वान है, याद रखना, वो है नाअत, मरसिया, कशीदा। यानी आज हम वो हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं जिसको हम नज्म का हिस्सा कहते हैं। नाअत, कशीदा, मरसिया ये नज्म की ही एक किस्म है। तो हम ये जो पढ़ रहे हैं इसमें आपको शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आते हैं, इसमें आपको एक शेरी बंद यानी एक स्टेंजा पूछा जाता है जो आपने अच्छे से समझना है, याद नहीं करना है। इसमें आपको सिर्फ शॉर्ट टाइप याद रखने हैं। मिसाल के तौर पर आपको क्वेश्चन आ सकता है, नात से मुराद क्या है? सिंपल शॉर्ट टाइप। मरसे से मुराद क्या है? आपके निसाब में कशीदा का जो उन्वान है वो किसने लिखा है, या उस कशीदे का उन्वान क्या है? या आपके निसाब में जो मरसिया है वो किस मुसन्निफ ने वो नात या मरसिया जो या नात जो है वो लिखी है? तो ये शॉर्ट टाइप भी आते हैं। या इसमें जो क्वेश्चन है वो मुझे लगता है 10 या 12 या 15 क्वेश्चन होंगे टोटल वो शॉर्ट टाइप। वो आप अच्छे से पढ़ो, समझो और याद कर लो। और दूसरी बात, इसमें जो आपको शेरी बंद आता है आपको इसमें तशरीह नहीं आती है। यानी मैं आपको पढ़ाऊंगा। अब इससे पहले कि मैं शुरू करूं, अगर आपने नोट्स चाहिए तो आप बराह रास्त PW8 को डाउनलोड कीजिए, वहां से आप नोट्स फ्री में आपने डाउनलोड करने हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे नात। मिसाल के तौर पर यही मैं कह रहा था आपको, शॉर्ट टाइप ये भी आ सकता है, बनी नो इंसान का गम खर आया, ये क्या है? मरसिया, नात, कशीदा, ये भी हो सकता है। या इसके लिखने वाले कौन है, ये भी हो सकता है। या रसा जादानी की आपके निसाब में जो नात है उसका उन्वान क्या है, ऐसे आया है, ऐसे आ सकता है। और दूसरी बात, जब मैं ये तशरीह पढ़ाऊंगा, इसकी वजाहत करूंगा, आपको तशरीह नहीं आती है, आपको ये याद नहीं रखना है, यानी आपको याद नहीं करना है। याद तो ये रहेगा आपको, ये आपको डेफिनेटली याद रहेगा। और आपको इसलिए कॉन्सेप्ट रखना है क्योंकि आपको वहां से शेरी बंद आया। मिसाल के तौर पर एक बार ये भी आया है, ये वाला बंद 1 2 3 4 शायद आए थे, या तो 6 आते हैं या तो 4 आते हैं अक्सर। मिसाल के तौर पर आपको क्वेश्चन होगा, बनी नो इंसान से मुराद क्या है? ऑप्शन वही होगा, इंसान, मखलूक वगैरह वगैरह क्या होगा। इसी तरह शाहकार से मुराद क्या है? तो वहां पर ऑप्शन होंगे। तो यही वाला एक बंद आता है, यही नात से, मरसिया से, कशीदा से और नज्मों से आता है। बाकी इसमें कुछ कोई और क्वेश्चन नहीं आता है। तो चलो आगाज करते हैं हमारा जो आज का सबक है। पहले नात जो है बेटा, याद रखना, इसका जो उन्वान है वो है बनी नो इंसान का गम खार आया। क्योंकि आप सब जानते हैं, नात में नोट नहीं पढ़ाऊंगा लेकिन आप सब जानते हैं, फिर भी मैं बताऊंगा। नात के जब हम लुग़वी मानी देखते हैं वो है तारीफ करना। किसकी तारीफ? इसमें सिर्फ और सिर्फ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ होती है। इससे पहले जब हम हमद पढ़ते हैं, हमद में हम सिर्फ अल्लाह की तारीफ करते हैं। तो नात में हम पैगंबर साहब की तारीफ करते हैं और सिर्फ पैगंबर साहब की तारीफ करते हैं। दूसरी बात, क्योंकि नात लिखने का जो सिलसिला है ये पैगंबर साहब के दौर में ही हुआ था और पैगंबर साहब के सामने हजरत हसन बिन साबित उनकी तारीफ करते थे और पैगंबर साहब खुद फिर उनको यहां से दाद तहसीन या उनकी हौसला अफजाई करते थे। तो वहां से ये सिलसिला चलता आ रहा है। उर्दू में फिर बड़े बड़े नात गोशरा उठे, फारसी में उठे, अरबी में उठे और ये सिलसिला जो है कयामत तक जारी रहेगा। और चलो देखते हैं ये जो नात लिखी है रसा जामदनी ने, इसका मतलब क्या है, वो क्या लिखते हैं इसमें, किस तरह उन्होंने पैगंबर साहब की तारीफ की है और किस तरह उन्होंने अपने इश्क यहाँ पर, अपना इश्क यहाँ पर बयान किया है। चलो बेटा, आप अब इस मामले में आपने संजीदा रहना है, इसको अच्छे से सुनो, इसको अच्छे। मैं मतलब एक चीज, एक हदीस आई है, हदीस में यह है कि अगर आप हुस्न ज़ोन रखोगे या अगर आप कोई चीज अच्छे से ध्यान से सुनोगे, ये भी एक इबादत है। और खासकर पैगंबर साहब की तारीफ में तो इसमें सुनने भी में भी हमने गुस्ताखी नहीं करनी है। तो भाई बराए करम चैट फिलहाल बंद रखो, इस पर फोकस करो क्योंकि इसमें बंद आने वाला है,
इसमें क्वेश्चन आते हैं। बनी नो इंसान का गमखार आया, वो तख्लीक आलम का शहकार आया, वो नबियों का सरताज सरदार आया, खुश अंदाम आया, खुश अतवार आया। तू आया तेरे आने की आरजू थी, निगाहों को बस तेरी ही जुस्तजू थी। बनी नो पूरी इंसानियत, यानी इस दुनिया के लोग। बनी नो इंसान का गम खार आया, गम बांटने वाला, गम समझने वाला, दुख समझने वाला, हमदर्द, हमनवा। पैगंबर साहब, ए पैगंबर साहब, आप जब दुनिया में आए तो आप गमखार बनकर आए। वो तख्लीक आलम, तख्लीक कहते हैं बेटा हम क्रिएशन को, कोई चीज क्रिएट करना। आलम कहते हैं हम यूनिवर्स को, यानी द क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स। क्या? द क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स का शहकार आया। शहकार, ठीक है। शहकार से मुराद है बेटा मास्टरपीस, यानी जो पूरी कायनात है, ये जो यूनिवर्स की जो पूरी क्रिएशन है, इसमें मास्टरपीस एक ही है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके लिए पूरी दुनिया, जिनके लिए पूरी दुनिया बनाई गई है। ए पैगंबर साहब, आप इस तख्लीक आलम के शहकार है, मास्टरपीस हैं। वो नबियों का सरताज सरदार आया। जो ही पैगंबर साहब दुनिया में आए, वो तमाम नबियों के सरदार और सरताज बनकर आए हैं, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। खुश अंदाम आया, खूबसूरत जिस्म वाला। खुश अतवार आया, खूबसूरत तौर तरीके वाला। यानी पैगंबर साहब की सीरत भी बहुत खूबसूरत थी, पैगंबर साहब की सूरत भी बहुत खूबसूरत थी। तू आया तेरे आने की आरज़ू थी, ए मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए नबी रहमत, ए नबी करीम, पहले ही हमें आपकी आरज़ू थी। क्योंकि बताया गया था, ईसाइयों की किताबों में लिखा गया था, बड़े बड़े पादरियों ने कहा था, यहूदियों की किताबों में लिखा गया था, हर एक किताब में, कि भाई आखिरी नबी आएगा, वो अरब खानदान के, वो अरब से उनका जन्म होगा, कुरैश खानदान से उनका यहाँ वगैरह वगैरह, ये सब चीजें जो है पहले ही पेश गोई की गई थी, पेशन गोई हुई थी इसकी। और ए पैगंबर साहब, हमें पहले ही आरजू थी आपकी। और नबी क्यों भेजा जाता है, पैगंबर क्यों आते हैं? जब जुल्म और सितम हद से गुजरे, तशरीफ मोहम्मद ले आए। जब जुल्म बढ़ता है, जब सितम बढ़ते हैं, जब लोग अल्लाह का पैगाम भूल जाते हैं, तो अल्लाह ताला उनको याद दिलाने के लिए पैगंबर भेजते हैं। अरे भाई, आप लोग नाफरमान हो चुके हो, मेरा कलाम आपने, मेरा पैगाम आपने बुला दिया है, तो आखिरी नबी पैगंबर साहब है। ए पैगंबर साहब, हमें आपकी आरजू थी, निगाहों को बस तेरी ही जुस्तजू थी। हमारी आंखों को सिर्फ और सिर्फ किसकी तलाश थी? पैगंबर साहब की। क्यों तलाश थी? क्योंकि अरब के हालात बहुत खराब थे। अरब में बेराह रवी थी, अरब में शराब नोशी आम थी, अरब में जिंदा छोटी छोटी बच्चियों को जिंदा दरगोर किया जाता था, एक कानून बन गया था। माओं की कोई इज्जत नहीं थी, बहनों की कोई इज्जत नहीं थी, बीवी के साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाता था, बुजुर्गों का कोई एहतराम नहीं करता था, गरीबों के साथ जुल्म होता था। और वहां पर इतने हालात, इतनी अखलाकी बेराह रवी हुई थी, तो हर एक को जुस्तजू थी, तलाश थी, हर एक को आर्ज थी, कोई मसीहा आए, कोई मददगार आए। और आखिर में पैगंबर साहब आते हैं और तमाम उन बुराइयों को वहां पर मिटाते हैं। सिर्फ 23 साल की उस मुद्दत में एक रिवोल्यूशन वहां पर आता है। ठीक है। तू ए अब्रे रहमत जो दुनिया में आया, ए पैगंबर साहब, आप अब्रे रहमत की मानंद है। एक अब्र होता है, बादल जो बरसते हैं, पानी, ये बारिश बरसाते हैं, लेकिन यहां पैगंबर साहब को रहमत का अब्र कहा गया, रहमत के बादल आप बरसाने आए हैं। शरफ आदमो, शरफ मतलब एजाज, मकाम, शरफ आदमो आदमियत ने पाया। वो कहते हैं ना कश्मीरी में, आदमस इंसान बनावान रहमत लिल आलमीन, यही है। आपने आदम को इंसान बनाया, आपने आदम को इंसानियत सिखाई, आपने इंसान को बताया कि भाई आपकी अहमियत क्या है। अभी तक तो कोई वैल्यू नहीं थी ना हमारी माओ बहनों की, किसी शख्स की, किसी बुजुर्ग की, किसी की वैल्यू नहीं थी। लेकिन पैगंबर साहब ने बताया कि नहीं यार, हमारी एक वैल्यू है, इंसान एक अशरफुल मखलूकात है, बेहतरीन क्रिएशन है। ए पैगंबर साहब, शरफ आदम व आदमियत ने पाया, तो वो सरो कामत, सर कामत पूरा जिस्म। ए पैगंबर साहब, आपका जो पूरा सरो कामत है, इसमें कोई साया नहीं था। ये एक मौजज़ा था पैगंबर साहब के साथ, उसका अपना शेडो नहीं था। लेकिन मगर बन के रहमत तो आलम पे छाया। लेकिन उसके बावजूद अगरचे आपके कद का, आपके सरो कद का साया नहीं था, लेकिन आप रहमतुल आलमीन बनकर आए, रहमतुल आलमीन। आदम से इंसान बनावान रहमतुल आलमीन, यानी आप पैगंबर साहब रहमत बनकर इस दुनिया में आए हैं।
قدم تیرا جب سے پڑا ہے زمین پر، جب سے اے پیغمبر صاحب آپ اس دنیا میں آئے ہو، زمین فوق رکھتی ہے. زمین مطلب فوق مطلب برتری رکھنا، اہمیت رکھنا، یا اہمیت بھی کہہ سکتے ہیں، ویلیو. زمین کی اہمیت جو ہے یہ بڑھ گئی ہے کس سے؟ عرش بری یعنی آسمان سے. اے پیغمبر صاحب جب سے آپ اس زمین پر آئے ہیں تب سے اس زمین کی ویلیو بڑھ گئی ہے. پیام آشتی کا ہے قرآن تیرا، آپ جو پیام لے کر آئے وہ کس کا تھا؟ امن کا. امن یعنی آشتی کا. اور کس میں پیغام تھا؟ قرآن میں. اے پیغمبر صاحب آپ جو قرآن لے کر آئے اس میں پیغام تھا امن کا، اس میں پیغام ہے بھائی چارے کا، اس میں پیغام ہے انصاف کا، اس میں پیغام ہے محبت کا. ہوا جا گزی دل میں فرمان تیرا، جس نے آپ کا فرمان سنا، جس نے آپ کا قرآن سنا اس کے دل میں وہ قرآن بس گیا. اس کی مثال آپ دیکھیے، حضرت عمر فاروق قتل کرنے کے لیے چلے گئے تھے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. وہاں سے ان کی بہن نے ایمان لایا تھا، اور جو ہی وہ اپنی بہن سے وہ کلمات سنتے ہیں قرآن کے، وہ فرمان سنتا ہے تو اس کا دل تک نرم ہو جاتا ہے، پگھل جاتا ہے کہ بھائی یہ کوئی جادو نہیں ہے، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے، یہ کچھ اور ہی ہے. تو یہی قرآن جو ہے ہر ایک کے دل میں بس گیا. کرم ہر کسی پر ہے یکساں تیرا. اے پیغمبر صاحب آپ ہر ایک پر مہرباں ہیں، ایکول. چاہے کوئی ہندو ہوں، چاہے کوئی مسلم ہوں، چاہے کوئی یہودی ہوں، چاہے کوئی نصارہ ہوں، چاہے کوئی عیسائی ہوں، ہر ایک پر پیغمبر صاحب ایک ہی نظر، ایکول ہے. دھرتی کے کندھوں پر احسان تیرا. اے پیغمبر صاحب آپ کا جو احسان ہے یہ ہمارے دھرتی کے کندھوں پر آپ کا احسان ہے. کیونکہ پیغمبر صاحب جو ہیں وہ ہمارے لیے روتے تھے، پیغمبر صاحب جو ہیں وہ دن رات محنت کرتے تھے، اور یہی سوچتے تھے، یہی ان کا ویژن تھا کہ کوئی بھی بندہ جو ہے جہنم میں نہیں جانا چاہیے. تو یہ احسان ہے ہم پر ان کا، جو شفقت مسلمان کے حال پر ہے، جو آپ کائنڈنس، جو آپ مہربانی کس پر دکھاتے ہیں؟ مسلمان پر. وہی غیر مسلم پر تیری نظر ہے. آپ وہی نظر، آپ تاریخ اٹھائیے، آپ سیرت کی کتابیں پڑھیے، وہاں پر آپ دیکھیے کتنے ایسے واقعات ہیں جہاں پر ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ پیغمبر صاحب نے غیروں کے ساتھ کتنا اچھا سلوک کیا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ ایک واقعہ پڑھتے ہو، وہ جو بڑھیا ہوتی ہیں اس پر وہ کوڑا ڈالتی ہیں، بارہ وہ چاہے آتھنٹک ہے یا نہیں ہے، اس سے بھی بہتر مثالیں ہیں کہ بھائی پیغمبر صاحب نے کس طرح کا سلوک کیا ہے غیروں کے ساتھ. لیکن پیغمبر صاحب نے، یعنی ہمارے اسلام میں کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہے، دیر از نو ڈسکرمنیشن ان اسلام. ٹھیک ہے. یہ کردار تیرا نہ کیوں دل کو بائے. اے پیغمبر صاحب آپ کا یہ کیریکٹر دیکھ کر، آپ کی یہ اخلاق دیکھ کر آپ ہمارے دلوں کو کیوں نہیں باؤ گے؟ آپ ہمیں، یعنی آپ کا جو کیریکٹر ہے وہ اٹریکٹیو ہے، وہ امپریسیو ہے. تو دل میں بسے کیوں نہ من میں سمائے. یار اس کے بعد ایسے اخلاق دیکھنے کے بعد، ایسی سیرت و صورت دیکھنے کے بعد آپ ہمارے دلوں میں، ہمارے من میں سمائے ہو. تیری راہ میں جس نے کانٹے بچھائے، جس نے آپ کی راہ میں مشکلات کھڑی کی، رکاوٹیں کھڑی کی، کانٹے بچھائے، رہے تیری شفقت کے اس پر بھی سائے. پیغمبر صاحب نے یہاں سے ان کے لیے بد دعائیں نہیں کی. پیغمبر صاحب نے ان پر یہاں سے ان کا بدلہ نہیں لیا. نہیں، آپ نے ان کے ساتھ بھی شفقت کی. اور کدورت، بغض، حسد، کینہ، کدورت سے ہستی رہی پاک تیری. آپ کے دل میں، آپ کی شخصیت میں نفرت نہیں تھی، آپ کی شخصیت میں تعصب نہیں تھا، آپ کی شخصیت میں کسی کے لیے بغض نہیں تھا، حسد نہیں تھا، کینہ نہیں تھا. جچی آنکھ میں شان لولاک تیری. یعنی آپ کی جو شان ہے، آپ کی جو اتنی شان لولاک بلند شان ہے، وہ ہر ایک کی آنکھ میں بس چکی ہیں، وہ ہر ایک کی آنکھ میں جچ چکی ہیں. تو یہاں پر یہ پیغمبر صاحب کی تعریف ہو رہی تھی. پیغمبر صاحب کے یہاں پر رسا جاودن نے جو ہے یہ کلام لکھا تھا، ایک خوبصورت کلام لکھا تھا. اور اب اس میں جو کوشچن ہے بیٹا یاد رکھنا، وہ کیا کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا پیغام لے کر آئے، یہ آپ خود بھی لکھ سکتے ہو، یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. قرآن کا پیغام لے کر آئے، انسانیت کا پیغام لے کر آئے، بھائی چارے کا پیغام لے کر آئے. آپ قرآن میں موجود اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ تعلیمات کا پیغام لے کر آئے، اور انہوں نے مسلمانوں اور تمام انسانوں کو جینے کا طریقہ اور مقصد سکھایا. پیغمبر صاحب نے ہمیں بتایا what is the purpose of life, what is the best way of life. وہ یہی ہے قرآن ہے، وہ یہی ہے اسلام ہے. تو پیغمبر صاحب نے یہی ہمیں بتایا، وہ یہ پیغام لے کر آئے کہ ہمیں ہر کسی کے ساتھ احسان والا معاملہ کرنا چاہیے. دوسرا کوشچن، شاعر نے یہ کیوں کہا تو وہ سر و قامت نہیں جس کا سایہ، اس کی تشریح میں نے آپ کو ابھی بتائی ہے. تو یہ بس اس میں صرف 2 ہی کوشچن ہیں بیٹا، یاد رکھنا. گویا کہ اس میں صرف 2 کوشچن ہیں.
लेकिन एक ही क्वेश्चन आ सकता है, कौन सा? पहला। ये दूसरा नहीं आ सकता है, ये तो तशरीह वाला क्वेश्चन है, ये नहीं आ सकता है। फिर भी आपको याद रहा होगा, ये वाला नहीं। दैट मीन्स इसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें एक ही क्वेश्चन है। ये आप खुद भी लिख सकते हो। बाकी आपने कॉन्सेप्ट रखा, अगर आपको इसमें से बंद आएगा आप वो आराम से लिख सकते हो, वो 5 नंबर जो है आपको आसानी से मिल जाएंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे मिर्जा सलामत अली दुबैर ने जो मरसिया लिखा है, ठीक है, हजरत अली असगर के लिए पानी मांगना। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु या अलैहिस्सलाम, दोनों कोई एक कम्युनिटी अलैहिस्सलाम कहती है, एक कम्युनिटी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, भाई दोनों ठीक है, कोई मसला नहीं है इसमें। बहरहाल उसका जो उन्वान है, मरसिया का जो उन्वान है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है आपके निसाब में, मरसिया का उन्वान क्या है? हजरत अली असगर के लिए पानी मांगना। या क्वेश्चन आ सकता है हजरत अली असगर के लिए पानी मांगना क्या है? मरसिया, नात कशीदा नज़म, ये भी आ सकता है। या इसके लिखने वाले कौन है? मिर्जा सलामत अली दुबैर या दुबैर। चलिए देखते हैं क्या है इसमें, क्या लिखा है। अब मरसिया जो है, चूंकि आप सब जानते हैं मरसिया लफ्ज रसा से निकला है। रसा के मानी है मातम करना, रसा के मानी है किसी की मौत पर मरना, रसा के माने हैं गम, गम करना, ठीक है, आहोजारी करना, नौहा करना। और मरसिया में क्या होता है? सिर्फ और सिर्फ इसमें क्या होता है, हजरत इमाम हुसैन और उनके जो साथी थे करबला में जो शहीद हुए, उनकी औसाफ बयान करना, उनकी तारीफ करना, या उनकी उस मौत पर, उनकी उस शहादत पर गम मनाना, या उनकी तारीफ बयान करना। और इसके बगैर जो मरसिया लिखे जाते हैं पैगंबर, ये हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों के बगैर, उनको हम शख्सी मरसिया कहते हैं। जिस तरह गालिब का लिखा गया था या किसी और हाली ने किसी और का लिखा था, तो वो शख्सी मरसिया है। लेकिन ज्यादातर जो मरसिया लिखे गए वो हजरत इमाम हुसैन और जो करबला में शहीद हुए थे उनकी तारीफ के लिए, या उन पर उनकी आहोजारी या उनके ऊपर जो मातम किया जाता था वो वहां पर बयान हुआ है। तो फिर हम देखते हैं मरसिया जो इसमें कुछ अज्जा है, पार्ट्स हैं। इसमें चेहरा आता है, इसमें तमहीद आती है, इसमें रज्ज आता है, इसमें रुखसत आती है, इसमें जंग आता है, इसमें बैन आता है। ये सब अपने तफसील से पढ़े होंगे, तो मैंने आपको यहाँ पर शॉर्ट मैंने यहाँ पर बताया ताकि आपको समझ आए, आपका रिवाइज हो जाए। तो बहरहाल शुरू करते हैं। यानी हजरत अली असगर के लिए पानी मांगना, यानी जब करबला का मैदान होता है तो यहाँ पर मंजर कशी बयान की गई है। सबके लिए वहां से यजीदी फौज जो है वो पानी बंद करते हैं, दरियाई फरात शायद उसका नाम होता है, उसको पानी पर जो है पहरा लगाते हैं, पानी बंद करते हैं। अब हजरत अली असगर जो है ये 6 महीने के बच्चे होते हैं, हफ्तम 6 महीने के बच्चे होते हैं, और एक हफ्ते से ये भी सबके साथ क्या होते हैं? प्यासे होते हैं। तो यहाँ पर वो मंजर खींचा गया है, हजरत अली असगर के लिए पानी मांगना। ये जब इमाम हुसैन कहाँ जाते हैं पानी मांगने के लिए, चलिए देखते हैं क्या है इसमें। इसमें भी सिर्फ या तो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन जो हम अभी देखेंगे लास्ट में, और एक ही क्वेश्चन, शायद इसमें एक ही क्वेश्चन कि हजरत इमाम हुसैन जो है वो क्या लेकर गए थे या किस लिए वो दुश्मनों के पास गए थे, वो आप खुद भी लिख सकते हो। हर इसमें एक बंद भी आ सकता है, हर एक कदम पे सोचते थे सिबते मुस्तफा, यानी नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन। जब हुसैन अलैहिस्सलाम, हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने अली असगर, अपने छोटे बच्चे को अपनी गोद में लेते हैं और जाते हैं पानी मांगने के लिए। लेकिन जो ही वो जाते हैं क्या होता है? हर एक कदम पे सोचते थे सिबते मुस्तफ़ा। लेकिन वो सोच रहे थे, जब वो जा रहे थे पानी मांगने के लिए, वो सोच रहे थे क्या? ले तो चला हूं, मैंने अपने इस बच्चे को लिया, फौज उमर, क्योंकि उमर वहां से भी थे ना, उमर शुमर जो थे, जो वहां से अपोजिट में थे, ले तो चला हूं, यानी उमर एक यजीदी फौज का एक लीडर था। ले तो चला हूं फौज उमर से कहूंगा क्या? अब मैंने अपने बेटे को लिया यहां से, लेकिन मैं उनसे क्या कहूंगा? ने मांगना ही आता है मुझको न इल्तिजा, मुझे किसी और से मांगना नहीं आता है, मुझे अल्लाह के सिवा किसी के सामने इल्तिजा करनी नहीं आती है। यार पैगंबर साहब के खानदान से हैं, पैगंबर साहब के नवासे हैं, जन्नत के सरदार हैं, वो किसी आम इंसान के पास जाएंगे पानी मांगने? अब ये सोच रहा है, यानी वो जो है ना सेल्फ रेस्पेक्ट होता है, सोच रहे हैं क्या? ने मांगना ही आता है मुझको न इल्तिजा, मन्नत भी गर करूंगा तो क्या देंगे वो भला, मैं उनसे मिन्नतें करूंगा, मैं इल्तिजा करूंगा, मैं पानी मांगूंगा उनसे, लेकिन क्या वो देंगे? क्या वो इस मेरे बच्चे के लिए पानी देंगे? पानी के वास्ते न सुनेंगे अदू मेरी, या अदू हम कह सकते हैं दुश्मन को भी। ये जो दुश्मन है,
یا میری فریاد وہ پانی کی نہیں سنیں گے کہ بھائی میں اس چھوٹے بچے کے لیے، میرے بیٹے کے لیے پانی کے لیے یہاں آیا ہوں، کیا وہ سنیں گے؟ یہ سوچ رہے ہیں ابھی امام حسین جب وہاں جا رہے ہیں، پیاسے کی جان جائے گی اور آبرو میری. اگر انہوں نے نہیں سنی، اگر انہوں نے میری التجا نہیں سنی، اگر انہوں نے وہاں سے پانی نہیں دیا، تو دو چیزیں ہوں گی. ایک تو جو میرا پیارا بچہ ہے، چھوٹا بچہ ہے، یہ مر جائے گا، اور میری جو آبرو ہیں، عزت ہیں، چلی جائے گی. لوگ کہیں گے ارے یہ تو پیغمبر صاحب کے نواسے ہیں، پانی بھی نہیں دیا ان کو، کیا ویلیو ہے ان کی. تو سوچ رہے ہیں حضرت امام حسین کہ کیا وہ پانی دیں گے؟ اگر انہوں نے پانی نہیں دیا تو میری عزت بھی چلی جائے گی، تو میرے اس چھوٹے بچے کی جان بھی چلی جائے گی. چاہے تو کیا وہ مجھے پانی دیں گے، یعنی کیا وہ مجھے پانی دیں گے؟ وہ اس قدر اچھا یعنی یہ اس کی تشریح ہے، یعنی کیا وہ ظالم لوگ مجھے پانی دیں گے؟ کیا وہ ظالم لوگ میری فریاد سنیں گے؟ اور پہنچے قریب فوج تو گھبرا کے رہ گئے. جب امام حسین چل رہے ہیں، جب وہ فوج کے قریب پہنچے تو ڈر محسوس ہوا، وہ گھبرا گئے. کیوں گھبرا گئے؟ چاہا کرے سوال پر شرما کے رہ گئے. کس طرح وہ سوال کرتا کہ ہمیں پانی دیجیے، کس طرح وہ بھیک مانگتا ان کے سامنے، التجا کرتا ان کے سامنے کہ میرے بچے کے لیے پانی. وہ شرما رہے ہیں. بھائی غیرت ہے نا ان کے پاس، پیغمبر صاحب کے نواسے ہیں، جنت کے سردار ہیں. سوچ رہے ہیں جب فوج کے قریب پہنچے اب کس طرح میں ان سے مانگوں، کس طرح میں ان کے سامنے التجا کروں. چادر پسر کے چہرے سے سرکا کے. پدر پسر کہتے ہیں ہم بیٹا بیٹے کو، بیٹا. پدر کہتے ہیں باپ کو، ٹھیک ہے، بیٹا. چادر پسر کے چہرے سے سرکا کے رہ گئی. وہ اپنے اس بیٹے کے اس چہرے سے اس نے کیا، وہ چادر ہٹا لی اور دیکھ رہا تھا اپنے بیٹے کی طرف. غیرت سے رنگ پک ہوا، یعنی زرد، یعنی اس کا کلر ہی چینج ہو گیا، اور تھر تھراہٹ محسوس ہونے لگی کہ بھائی میں کس طرح یزیدی فوج کے سامنے پانی کی التجا کروں. آنکھیں جھکا کے بولے کہ یہ ہم کو لے آئے ہیں. ایسے جھکا کر بولے کہ جناب یہ ہمیں یہاں لے کر آئے ہیں، اس کو پانی چاہیے، اس کی پیاس بجھانے کے لیے 7 دنوں سے کیا ہے، پیاسا ہے. اصغر چھوٹا، اصغر مطلب علی اصغر چھوٹا، تمہارے پاس غرض عرض لے کے آئے ہیں، میں اس کے واسطے یہاں آیا ہوں، یہ بہت پیاسا ہے، اس کو پانی چاہیے. گر میں بکول عمر و شمر ہوں گنہگار. اگر آپ کے نزدیک میں گنہگار ہوں، اگر آپ کے نزدیک یزیدی فوج کے نزدیک میں خطا کار ہوں، یہ تو نہیں کسی کے بھی آگے قصور، یہ تو چھوٹا بچہ ہے، اس کا کیا قصور ہے، اس کی کیا غلطی ہے، اس نے کیا خطا کی. 6 ماہ یعنی 6 مہینے کا ہے، بے زبان، ابھی زبان بھی نہیں چل رہی، ابھی بات بھی نہیں کر سکتا ہے. نبی زادہ، نبی کے خاندان سے ہے. شیر خوار، دودھ پیتا بچہ ہے. یار اگر میری غلطی ہے، اگر آپ کے نزدیک ہم قصوروار ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ تو 6 مہینے کا ہے، ابھی اس کی زبان بھی نہیں چلتی ہے، اور یہ ہمارے نبی زادے ہیں، نبی کے خاندان سے، اور دودھ پیتا ہوا بچہ ہے، اس کا تو کوئی قصور نہیں ہے. ہفتم سے یعنی 7 دنوں سے سب کے ساتھ یہ پیسا ہے، بے قرار، بے چین ہے، بے قرار. یہ 1 ہفتے سے ہم سب کے ساتھ بے قرار ہے، بے چین ہے، اتنی پیاس کی شدت ہے. سن ہے یعنی عمر، سن کہتے ہیں عمر کو، میں نہیں لکھ رہا ہوں یہاں معنی، باقی سب میں آپ کو ساتھ ساتھ بول رہا ہوں. ہفتم 6 7، ہاں، بے قرار، بے چین، سن، عمر، 6 ماہ، ہاں 6 مہینے کا، بے زبان، جس کی ابھی زبان نہیں چلتی، آواز نہیں کرتا، نبی زادہ کے خاندان سے، نبی کے خاندان سے، شیر خوار، دودھ پیتا بچہ. تو کہتے ہیں کہ سن ہے جو کم، تو پیاس کا صدمہ زیادہ ہے، شدت، صدمہ کہتے ہیں شدت کو. اس کی عمر بہت کم ہے لیکن پیاس کی شدت زیادہ ہے. مظلوم خود ہے اور یہ مظلوم زیادہ ہے، یعنی میں خود بھی مظلوم ہوں. مظلوم کسے کہتے ہیں؟ جو ظالم کے انڈر ہو، جس پر ظلم کیا جائے. یار میں خود مظلوم ہوں اور یہ میرا بیٹا ہے، مظلوم زیادہ ہے. مظلوم کا بیٹا کیا کہلائے گا؟ مظلوم زیادہ. یہ کون بے زبان ہے، تمہیں کچھ خیال ہے؟ آپ پانی نہیں دے رہے ہو، کیا آپ کو احساس ہے، کیا آپ کو خیال ہے یہ کون ہے، اس کا مقام کیا ہے؟
दुर्रे नजफ है। नजफ हम कहते हैं कीमती मोती को, कीमती पत्थर को दुर्रे नजफ, या दुर्रे नजफ हम कहते हैं जो ये हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, जहां पर उनका वो मकाम है, जहां पर उनकी वो कब्र है, कब्र मुबारक है, तो उसको भी कहते हैं। तो एक कीमती हीरा है, दुर्रे नजफ है, 92 बेकस का लाल है, हजरत फातिमा का लाल है। क्या आपको मालूम है ये क्या है, कौन है? लो मान लो तुम्हें कसम जुल जलाल है। अब आपको अल्लाह की कसम है, अब तो मान लो, अब तो हमारी इल्तिजा सुनो, अब तो इसको, इस छोटे बच्चे को पानी दे दो। और यसरब के शाहजादे का पहला सवाल है। बेटा पहले यसरब जो है ना, मदीना जो है इसको यसरब कहते थे, ठीक है, यसरब के वाली कहते हैं ना, एक नात थी ना। अब जब इस्लामी वो स्टेट बनी वहां पर, जब इस्लाम वहां पर फैला, तो उसके बाद पैगंबर साहब ने इसका नाम जो है मदीना रखा। यसरब के शाहजादे का पहला सवाल है। शाहजादा कौन है? हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम, हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। पोता अली का तुमसे तलबगार आब है, आप कहते हैं पानी को हम, ये हजरत अली का पोता है, ये आपसे पानी चाहता है, इसकी प्यास की शिद्दत बहुत ज्यादा है, दे दो कि इसमें नामावरी है, सवाब है। अगर आपने दिया, हिस्ट्री में लिखा जाएगा कि उन्होंने बच्चे को, उन्होंने उन छोटे बच्चों की प्यास बुझाई थी, उन्होंने पानी दिया था, और सवाब भी आपको मिलेगा और आपको नाम भी मिलेगा। फिर होंठ बेजुबान के चूमे झुका के सर। फिर उसके बाद ये हजरत हुसैन जो है, उन्होंने अपने उस छोटे बच्चे के होंठ क्या किए? चूमे, क्योंकि खुश्क हो चुके थे। रोकर कहा जो कहना था वो कह चुका पिदर, पिदर कहते हैं बाप को, ठीक है, वालिद को, मैं वालिद लिखूंगा यहां पर, बाप को लिख, पिसर बेटा। बाकी रही न कोई ए मेरे जिगर, ए मेरे बेटे, मुझसे जो हो सकता था मैंने इल्तिजा की। मैंने ये भी कहा कि ये हजरत अली का पोता है, मैंने ये भी कहा कि ये दुर्रे नजफ है, मैंने ये भी कहा कि ये नबी ज़ादा है, मैंने ये भी कहा कि ये 92 बेकस का लाल है। ए मेरे जाने जिगर, ए मेरे नूरे जिगर, ए मेरे जिगर के टुकड़े, मुझसे जो हो सकता था मैंने किया। बाकी रही न बात कोई ए मेरे जिगर, अब मैं क्या कहूं? सूखी जबान तुम भी दिखा दो निकाल कर। अब एक काम करो, आप ही अपनी सूखी जबान को निकालो, हो सकता है इनको आप पर तरस आए। फेरी जबान लबों पे जो उस नूर ऐन ने, आंखों के नूर ने, नूर ऐन, आइनुन कहते हैं हम अरबी में आंखों को। जो ही हजरत अली असगर ने अपने होंठों पर अपने लबों को फेरा, थर्रा के आसमां को देखा हुसैन ने, हुसैन अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ नजर की, क्योंकि शायद उसके बाद जो हम वो मंजर देखते हैं वो बयान करने वाला मंजर नहीं होता है। उसके बाद क्या वहां पर कौन सी वो जो वहां पर वो जालिम जो हैं उन पर किस तरह टूट पड़ते हैं, तो कहते हैं थर्रा के आसमान को देखा हुसैन ने, क्योंकि उसकी जबान जो है खुश्क हो चुकी थी, सूख चुकी थी। तो इस तरह से ये जो है मरसिया है ये मुकम्मल हो जाता है। इसमें कोई बंद भी आ सकता है, इसमें कोई क्वेश्चन भी आ सकता है। सिर्फ बेटा इसमें एक क्वेश्चन है, वो मैंने यहाँ पर नहीं लाया है, वो आप देख लेना, वो बिल्कुल शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, बिल्कुल शॉर्ट। यानी क्वेश्चन शायद यही है कि हजरत इमाम हुसैन क्यों गए थे यजीदी फौज के पास, शायद यही एक क्वेश्चन, ओनली वन क्वेश्चन है उसमें से। तो अंदेशा ये है, चांस ये है कि ये क्वेश्चन आ सकता है या इसमें कोई शेरी बंद आ सकता है। एक ही बंद हर एक में नहीं आएगा, एक ही बंद आएगा वहां से। इसके बाद आपके निसाब में जो कसीदा है, ठीक है, कसीदा जिसके लिखने वाले मिर्जा रफी सौदा है, और इस कसीदे का नाम शहर आशुब है। शहर आशुब से मुराद क्या है? उजड़ा हुआ शहर, वो शहर जो तबाह हुआ हो। और ये शहर आशुब असल में सौदा चूंकि दिल्ली के थे, ये दिल्ली के बारे में लिखा गया है कि दिल्ली पर जब बार बार हमला होता है, उस पर जो चाहे अहमद शाह अब्दाली हूं चाहे अंग्रेज हूं, ये बार बार उजड़ जाता है, ये बार बार तबाह होता है। और उस तबाही के बाद क्या क्या चीजें पेश आती है, क्या क्या मसाइल पेश आते हैं, वो यहां पर इसमें लिखे हैं किसने? सौदा ने। चलिए देखते हैं, एक एक शेर का मैंने तशरीह भी लाई है। देखिए, अब सामने मेरे जो कोई पीरो जमा है, ये समझ लेना, ये आपको याद, ये इसकी तशरीह नहीं आती है, फिर मैं कहूंगा। अब सामने मेरे जो कोई पीरो जमा है, ये लास्ट टॉपिक होगा। अब सामने मेरे जो कोई पीरो जमा है, सौदा कह रहे अपने बारे में, मेरे सामने अगर कोई पीरो जमा, कोई बुजुर्ग शायर है या कोई जवान शायर है उस दौर के, दावा न करे कि मेरे मुंह में ज़बान है, वो मेरे सामने दावा न करे कि भाई हम बड़े शायर हैं, हमारे मुंह में ज़बान से मुराद है कि हम बड़ा कलाम करने वाले हैं, ऐसा कोई मेरे सामने दावा न करे। इस शेर में सौदा फरमाते हैं कि मेरे सामने
कोई भी बुजुर्ग हो या नौजवान ये दावा न करे कि मैं भी बोल सकता हूं या मेरे पास भी जबान है। मैंने हर किसी की कुव्वत गोयाई देखी, मैंने हर एक की शायरी सुनी है, इसलिए मेरे सामने अब कोई अपनी कुव्वत दिखाने के लायक नहीं रहा कि उसके मुंह में जबान है। अब जो कुछ कहना है वो मैं खुद कहूंगा। यानी सौदा यहां पर खुद की तारीफ करा है। दैट मीन्स कि इसमें एक सन्नत इस्तेमाल हुई है। उस सन्नत को हम क्या कहते हैं? उसको हम ताल्ली कहते हैं या ताल्ला कहते हैं, याद रखना, ठीक है। दूसरा, मैं हजरत सौदा को सुना बोलते यारो। अब यहां पर इसने क्या किया है? यहां शायर खुद अपनी शायरी का जिक्र कर रहा है। क्या वो कहता है कि मैंने हजरत सौदा यानी खुद अपनी जात को बोलते सुना है। यानी उसने एक कैरेक्टर लाया है, इसमें एक किरदार लाया है। क्या कहा है? मैं हजरत सौदा को सुना बोलते, मैंने हजरत सौदा की शायरी सुनी है, उसको बोलते सुना है। अल्लाह रे क्या नज्म बयान है, वो तो खूबसूरत नज्म बयान करते हैं, खूबसूरत शायरी बयान करता है। तो सौदा जो है खुद अपनी जात को यहां पर बोलते सुना है। क्या? और कसम खुदा की उनके कलाम में क्या ही खूबसूरती और दिलकशी है। यहां पर भी सनत तलमी इस्तेमाल हुई है, खुद की सनत ताला इस्तेमाल हुआ है, खुद की तारीफ कर रहे हैं। मैं हजरत सोना यानी अंदर का एक सौदा जो है वो जाग उठा, एक कैरेक्टर बनाया है जो कह रहा है कि मैंने सौदा को सुना है, उसकी शायरी को सुनी है, बेहतरीन और खूबसूरत नज़म बयान करता है। इतना में किया अर्ज की फरमाई ये हजरत, यानी मैंने अपने अंदर की शायर से सिर्फ इतना पूछा, फिर मैंने उसको सवाल किया, मुझे बताइए जनाब क्या कि क्या कोई फर्द ऐसा है, क्या आराम से कटने की तरह कोई भी यहां है। यहां से मुराद है बेटा तरीका। एक हो गया यहां हो गया यहां, या ये भी कह सकते हैं आराम से कटने की तरह कोई भी यहां है, या कोई यहां आराम से रहता है यहां, ये भी कह सकते हैं। यानी शायर क्या कह रहा है? वो अपने अंदर के शायर से सवाल कर रहा है सौदा कि मुझे बताइए कि क्या कोई फर्द ऐसा है जो इस दिल्ली में, चूंकि दिल्ली के बारे में है ना, मसरत यानी मसरत खुशी और इत्मीनान से जिंदगी गुजार रहा है। क्या कोई यहां इत्मीनान से या यहां भी है या तरीका भी है, याद रखना दोनों चीजें, ठीक है। क्या कोई ऐसा फर्द है दिल्ली में आज, क्योंकि हालात तो खराब हुए थे, कि जो खुशी से जो इत्मीनान से अपनी जिंदगी गुजार रहा है? ये अंदर वाले शायर से सवाल कर रहा है। देखो वहां से जवाब क्या रहा है। सुनकर ये कहने लगे कि खामोश ही रह जा। उसने वहां से जवाब दिया कि आप खामोश रहो। क्या? इस अम्र में तो कासिर तो फरिश्ते की ज़बान है। यानी ये लोग किस तरह जिंदगी का सफर जारी रखे हुए हैं, ये फरिश्ते भी बयान नहीं कर पाएंगे। आप खामोश रहो। जो आपने सवाल किया कि भाई दिल्ली में कोई ऐसा है जो खुश है, जो इत्मीनान से जिंदगी गुजार रहा है, खामोश रहो। इसका जवाब फरिश्ते भी नहीं दे सकते हैं। क्या क्या मैं बताऊं कि जमाने में कई शक्ल। अब मैं आपको किस तरह बताऊं कि दिल्ली में, इस जमाने में, इस दुनिया में किस किस तरीके से कितनी शक्लें हैं। किस चीज की है? वजह मुआश, रोजी रोटी का जरिया है, वजह मुआश है अपनी, सो जिसका ये बया है कि मैं आपको क्या क्या बताऊं, कितने तरीके बताऊं, जिस तरीके से लोग यहां अपनी रोजी रोटी चलाते हैं, जिसका अब ये बयान है। अब ये सुनिए आप। यानी यहां लोगों के जराए मुआश अलग अलग हैं। ये लोग किस किस तरह से अपना रोजगार चलाते हैं, इसकी कहानी अब आराम से सुनो कि दिल्ली में कौन से लोग किस तरह अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, किस तरह अपनी रोजी रोटी कमा रहे हैं। गोडाले अगर नौकरी करते हैं कसू की या किसी की, अगर कोई घोड़ा चलाने वाला है, नौकरी करने वाला है, तनख्वाह का फिर आलम बाला पे मका है। यानी उनकी तनख्वाह, जब तनख्वाह का वक्त आता है, ये ऐसी बात है, जन्नत को हासिल करना कोई आसान बात नहीं है, यानी मुश्किल काम है। ये ऐसी बात है जब तनख्वाह का वक्त आता है तो जैसे उसको जन्नत हासिल करनी हो। अब देखो सुनो क्या है। घोड़ा चलाने वाले कौन होते हैं? असल में सिपाह, वो खुददार होते, वो बहादुर होते। लेकिन शायर ये कह रहा है, शायर यहां पर क्रिटिक कर रहा है, शायर तंजन कह रहा है, अगर कोई नौकरी के लिए घोड़ा ले, यानी किसी के मातहत खिदमत करे, तो उसकी तनख्वाह इतनी कम है कि गोया जन्नत में मकान लेने के बराबर मुश्किल है। यानी अगर कोई किसी के अंडर बेचारा घोड़े की नौकरी, घोड़ा चला रहा है, तो तनख्वाह उसकी बहुत कम होती है। इतनी, यानी तो उसकी तनख्वाह इतनी कम है, गोया जन्नत में मकान लेने के बराबर है। यानी है ना, मुश्किल है ना, वो बहुत मुश्किल है। तो उसी तरह उनकी तनख्वाह जो है कम होती है। ये शेर मुलाजमत पेशा लोगों की बदहाली है, यानी जो बेचारे उनकी बदहाली है। यानी ये भी कह सकते हैं जिसके अंडर वो काम करते हैं उनकी हालत भी इस टाइम खराब है, जो इनको तनख्वाह देने वाले होते हैं।
गुजरे हैं सदा यूं अलफो दाना की खातिर, घास फूस अलफो दाना, गुजरे हैं सदा यूं अलफो दाना की खातिर, शमशीर जो घर में तो सिपर बुनिए के यहाँ, शमशीर तलवार, सिपर उस डाल को कहते हैं। ठीक है, अब देखो शायर क्या कह रहा है। शायर कहता है कि सिपाही अब जंग के लिए नहीं बल्कि सिर्फ घोड़े के चारे और दाने की फिक्र में उम्र गुजार रहे हैं। यानी हालत ऐसी हो गई है दिल्ली की, सिपाही जो घोड़े लेकर जंग के मैदान में लड़ते थे, लेकिन अब हालत ऐसी हो गई है कि वो जो घोड़ा चलाने वाले सिपाही हैं वो अपने घोड़े की रोजी रोटी के लिए अब मेहनत कर रहे हैं कि भाई इनकी कम से कम जो हम खर्चा कमाएंगे, कम से कम ये घोड़ा ही घास फूस खाएगा, कोई दाना खाएगा, तो ये सिपाही उसी में मसरूफ है। और दूसरी चीज, शमशीर यानी तलवार घर में है, और सिपर यानी जिसको हम डाल कहते हैं किसी और के पास, यानी जंग का जमाना गया, बहादुरी खत्म, अब महज गुजारा हो रहा है। यानी तलवार किसके लिए थी? जंग के लिए। डाल किसके लिए थी? जो आपको वहां से महफूज रखे। लेकिन ये सब चीजें यानी हमारी डाल किसी और के हाथों में है, हमारी जो किस्मत की डगर है वो किसी और के हाथ में है, यही कह रहा है। दूसरी बात तो ये घोड़ा चलाने वाला था, एक हो गया ये। दूसरा, सौदागरी तिजारत पेशा अगर कोई होगा, सौदागरी कीजिए तो है इसमें ये मुशक्कत, मेहनत, मुशक्कत मतलब मेहनत। अगर तिजारत करने का भी कोई आसान रास्ता नहीं है, यहां पर इसमें भी मेहनत लग जाती है। दिल्ली का बयान हो रहा है क्योंकि इसमें भी बहुत मेहनत लगती है। दक्कन, ये दक्कन है, लिखी है दक्कन, दक्कन में बिके वो जो खरीदे सफा है। सफा मतलब ईरान की एक जगह है, या ईरान भी लिख सकते हैं यहां पर। ठीक है, ये है दक्कन। अब कह रहे हैं जो चीज दक्कन में बिकती है वो ईरान में नहीं बिकती है, या जो चीज ईरान में बिकती है वो चीज दक्कन में नहीं बिकती है। तो शायर यही कह रहे हैं कि तिजारत का भी बड़ा मसला है कि भाई बड़े मसाइल पेश आ रहे हैं, बड़ी मशक्कत पेश आ रही है कि तिजारत करने का भी कोई आसान रास्ता नहीं, क्योंकि इसमें भी बहुत मेहनत लगती है। ईरान से जो माल लाना पड़ता है और दक्कन में फरोख्त करना पड़ता है, या जो चीज़ हम इन्हें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो बिजनेस होता है, कहते हैं कि जो चीज़ ईरान में बिकती है वो दक्कन में नहीं बिकती है, जो चीज़ ईरान से दक्कन में बिकती है वो ईरान में नहीं बिकती है। तो गोया कि एक तो सौदागर को भी परेशानी है, तिजारत पेशा, घोड़ा चलाने वाला उसको भी मसला है। शायर जो सुने जाते हैं मुस्तगनियल अहवाल, शायरों के बारे में अक्सर कहा जाता है कि ये बेपरवाह होते हैं, ये बेनियाज होते हैं, इनको दुनिया में किसी चीज की फिक्र नहीं होती है। या उस वक्त कहा जाता था जब दिल्ली के जो शोरा हैं सब कहते थे कि भाई ये ऐश परस्त है, इनको दुनिया के साथ कोई वास्ता नहीं है, मुस्तगनियल अहवाल है, इनके पास खूब पैसा होता था, खूब दौलत होती थी। लेकिन अब तीसरा पेशा है यहां पर शायरों का। ठीक है, ये क्वेश्चन आता है आपको। शायर जो सुने जाते हैं मुस्तगनियल अहवाल, शायरों के बारे में कहा जाता था कि भाई ये बेनियाज होते हैं, इनको किसी चीज की परवाह नहीं होती, देखे जो कोई फिक्र और तरद्दुद को तो या है। लेकिन आज वो भी परेशान है, आज वो भी फिक्र और तरद्दुद में है। हालात ऐसे हो गए हैं दिल्ली में, जब दिल्ली पर हमला होता है, या अब हम देखते हैं रिवोल्ट 1857, बार बार दिल्ली पर हमला होता है, तो शायरों का भी हाल अब क्या है, अबतर है। शायर भी अब फिक्र में है, शायर भी अब फिक्र और तरद्दुद के शिकार है। जिनके बारे में कहा जाता था कि शोरा दुनिया की हालत से बेपरवाह, किसी चीज की फिक्र नहीं होती थी और बेनियाज समझे जाते थे, अब उन हालात से वो भी परेशान नजर आते हैं, उनका भी अब बड़ा मसला है। मुश्ताक मुलाकात उन्हों का कसो नाकस, हर छोटा आम, खास और आम, कसो नाकस। ठीक है, मुश्ताक की मुलाकात, लोग उनसे मुलाकात के लिए मुश्ताक यानी इंतजार में रहते थे, वो चाहते थे कि हम शोरा के साथ मुलाकात करें, लेकिन मिलना उन्हें इससे जो फला इब्न फला है, यानी लोग होते थे बड़े बड़े बादशाहों के बेटे चाहते थे, शहजादे चाहते थे कि भाई हमें कभी इस गालिब का या सौदा के साथ हम मुलाकात करते, बड़ा शायर है। लोग मुश्ताक रहते थे मुलाकात के लिए, लोग मुंतजिर रहते थे मुलाकात के लिए। लेकिन अब क्या है, एक जमाना वो भी था जब लोग इन शोरा से मुलाकात करने के लिए तरसते थे कि भाई हमें कब इनका ये जब हमें मौका मिलेगा इनके साथ मुलाकात करेंगे। और शायरों को ये परेशानी रहती थी कि उनको फलां के फलां, वो भी परेशान रहते, यार भाई हमें बड़े आदमी से मिलना है, उसके बेटे से मिलना है, तो ये भी परेशान होते थे। लेकिन अभी हालत उनकी क्या है, अबतर है। गर ईद का मस्जिद में पढ़ें जाके 2 गाना, अब अगर वो ईद के रोज वो 2 नमाजें पढ़ने के लिए, 2 रकात पढ़ने के लिए जाते हैं ईदगाह, वो इस गरज से जाते हैं क्या,
नीयत क़िता, क़िता एक किस्म की शायरी है बेटा, जो आपके निसाब में है, आखिर में जो आखिरी सबक है। तो क़िता हम टुकड़े को कहते हैं नीयत क़िता। इनकी नीयत में ये होता था, जाते नमाज के लिए, ईदगाह जाते हैं नमाज के लिए पढ़ने के लिए, लेकिन नीयत ये होती है कि मैं कोई क़िता, कोई शायरी लिखूं। किसके लिए? तहनीयत, तहनीयत खाने जमा। खाने जमा से मुराद है बेटा उस वक्त का जो अमीर हो, यानी तहनीयत कहते हैं तारीफ को, ठीक है, तारीफ, खाने जमा रईस या अमीर या उमरा। तो कहते हैं जब ये शायर अब निकलते हैं बाहर नमाज के लिए, नहीं, नियत यही होते हैं यार किसी बड़े अमीर के लिए 2-3 अशआर लिखेंगे, वो वहां से कम कोई ना कोई पैसा देगा। क्योंकि पुराने जमाने में ऐसा होता था, बादशाहों के सामने कसीदा लिखे जाते थे। कसीदे का मतलब यही है ना, जब मैंने आपको ये नहीं बताया, कसीदे से मुराद है किसी की तारीफ करना या बुराई बयान करना। अक्सर कसीदे बादशाहों के सामने लिखे जाते थे ताकि उनकी तारीफ करें और उसके एवज में कोई इनाम मिलता था। अब ये भी कह रहा है कि शायरों की हालत ऐसी है, वो जब नमाज के लिए जाते हैं वो कुछ अशआर लिखने की नीयत से जाते हैं, इसलिए ताकि हमें कोई ना कोई पैसा मिले। इतनी वहां जो है उनकी हालत जो है बुरी हो गई है। लेकिन आज हाल ये है कि शोरा को ही अमीरों के दरवाजे खटखटाने। एक वक्त था जब अमीरों के बच्चे अमीर आते थे मिलने के लिए, लेकिन आज यहीं से ये खटखटाने जाते हैं उनके दरवाजे। अगर ईद की नमाज भी पढ़ने जाते हैं वहां भी यही सोचते हैं कि साहिब सरोवत का क़िता लिखूं ताकि कुछ रकम मिल जाए। इसके बाद एक और 4, मुल्लाई, मौलवी साहब, हमारा इमाम साहब। मुल्लाई अगर कीजिए तो मुल्ला की है ये कदर। अब अगर कोई बेचारा मौलवी साहब है, इमाम साहब है, उसकी कदर क्या है? हूं 2 रुपए उसके जो कोई मसनवी ख्वाह है उसको। मसनवी भी एक किस्म की शायरी है बेटा, लंबी शायरी है ये उर्दू में। जिस तरह दास्तान लंबी कहानी है, उसी तरह कहानी की सूरत में शायरी जो है उसको हम मसनवी कहते हैं, काफी लंबी शायरी होती है। कहते हैं अगर कोई मौलवी साहब जो है उसकी हालत भी बदतर है। क्यों? वो कभी कभी 2 रुपए कमाता था अगर वो किसी अमीर के लिए कोई ना कोई मसनवी लिखता था। इसी तरह मुल्ला यानी मौलवी का भी शोरा जैसा हाल है। हाँ, अगर वो मसनवी के चंद अशर पढ़ेंगे तो 1-2 रुपए मिल जाते हैं उनको। हाँ, और माहजर बेटा उस्ताद, माहजर कहते हैं उस्ताद को। अब देखिए उस्ताद का क्या हाल है। और माहजर अखवंद, अखवंद उस्ताद, और माहजर अखवंद का अब क्या मैं बताऊं। अब मैं आपको टीचर का क्या बताऊं, उस्ताद का हाल क्या है दिल्ली में। देखिए, यक्कासे दाले अदस व जू की 2 ना है। नान हम किसे कहते हैं? रोटी को। उस्ताद की हालत भी अबतर है। उसके हाथ में, उसके घर में एक कासा है, एक प्याला है, उस प्याले में दाल है, मसूर की दाल है और जू की रोटी है, बस 2 नान है उनके यहां। ठीक है, अब मैं क्या बताऊं उस्तादों का हाल। दिन भर बच्चों को पढ़ाने के बाद उनके दस्तरखान पर सिर्फ दाल और जू की रोटी होती है। ठीक है, उसकी हालत भी बिल्कुल खराब है। दिन को तो वो बेचारा पढ़ाया करे लड़के, शब खर्च लिखे घर का, अगर हिंद सैदा है हिसाब। कहते हैं दिन भर वो बच्चों को पढ़ाते हैं और रात भर वो अपने घर के इखराजत का हिसाब लगाते हैं। इस तरह उसकी जिंदगी भी परेशानी में, यानी जब हिसाब लगाता है मिसाल वैसी ही बन जाती है कि आमदनी अठनी खर्चा रुपया। यही मामला फिर उस्ताद का भी वहां था दिल्ली में। और अब कीजिए इंसाफ। तो ये 4-5 ऐसे पेशे थे। अब कीजिए इंसाफ। अब जरा आप लोग इंसाफ कीजिए जिसकी हो ये औकात। शायर कहता है इंसाफ कीजिए जिसकी हालत ऐसी हो, जो दिन भर मजदूरी करता हो, जो दिन भर मेहनत करता हो। अब कीजिए इंसाफ जिसकी हो ये औकात, आराम जो चाहे वो करे, वक्त कहाँ है। अब आप खुद बताओ, ऐसे लोग जिनकी हालत ऐसी हो कि उसे मुसलसल कामों और जिम्मेदारियों ने घेर रखा हो, उस्ताद हो, घोड़ा चलाने वाला हो, ताजर हो, कोई और हो। अब आप ही इंसाफ कीजिए कि भाई क्या ये लोग जो जिम्मेदारियों में घेरे हुए हैं, ये लोग, इनके बारे में अब आप ही इंसाफ कीजिए। इनकी हालत ऐसी है जो दिन भर मेहनत करते हैं कुछ कमाने के लिए, वो आराम कैसे कर सकता है। आराम जो चाहे वो करे, वक्त कहाँ है। वक्त नहीं है भाई आराम करने के लिए, सुकून हासिल करने के लिए उनके पास वक्त नहीं है। अगर वो आराम करना भी चाहे तो इन हालात में कहां कर पाएंगे। क्योंकि दिल्ली के हालात उस टाइम ऐसे हुए थे कि भाई कोई नहीं बैठ सकता था, उनको कुछ कमाने के लिए कुछ करना पड़ता था।
तो ये उस्ताद की हालत है, ये एक घोड़ा चलाने वाले की हालत है, ये एक शायर की हालत है। अब ये जो है ना, ये वही जवाब है जो हमने ऊपर पढ़ा। क्या कहा था, सवाल किया था, क्या कोई ऐसा तरीका है कि कोई ऐसा शख्स है दिल्ली में जो सुकून से इत्मीनान से अपनी जिंदगी गुजार रहा है। इसके बाद चाहे जो कोई शेख बने बहरे फरागत। अब अगर हम देखेंगे कोई अगर शेख बनता है, पीर साहब बनता है, अब उसका हाल देखिए। वन अगर कहाँ कशर पे वना पीर बन, छुटते ही तो शुअरा का वो मतऊन ज़बा है। जो ही कोई ये दावा करता है कि मैं क्या हूं, मैं पीर साहब हूं, शायर लोग उनके खिलाफ शायरी लिखते हैं, मतऊन ज़बा, लान तान करते हैं, उनको बुरा भला लिखते हैं उनके बारे में। इस हालत में अगर वो पीरो मुर्शिद और सूफी बुजुर्ग बनना चाहे तो उस पर फौरन शोरा तंज करने लगते हैं, अरे भाई अब इसके पास कुछ नहीं था, अब इसने बिजनेस बनाया है, अब ये शेख बना हुआ है। लेकिन आज के शेख वैसे ही है, याद रखना, आज के पीर साहब वैसे ही है, वो बिजनेस बना रहे हैं। तहकीक हुआ उर्स तो करदारी को कंगी। इसी मौली साहब को, इसी शेख साहब को जब ये मालूम होता है, तहकीक हुआ, मालूम हुआ कि भाई किसी जगह पर कोई बड़ा दिन है, उर्स है, बोर्ड दो कशर पेट है, कोई उर्स है, कहीं पर दरगाह में है, मखदूम सोबनिश बाबा ऋषि में है, कहीं पर भी जो ही इसको मालूम होता है कि कहीं पर कोई बड़ा प्रोग्राम है, उर्स है, ले खैल मुरीदा, अपने फॉलोवर्स को, खैल मुरीदा फॉलोवर्स को, ले खैल मुरीदा, वो गए बज़्म जहां है, बज़्म जहां पर ये उर्स की महफिल है, ये वहां अपने पैरोकारों को, अपने फॉलोवर्स को साथ ले जाते हैं और करते क्या है, जो ही मालूम होता है कि उर्स है, वो अपनी दाढ़ी को कंघी करते हैं। जब शेख को मालूम होता है कि फला जगह उर्स है तो वो वजद, तो वो सुबह अपने मरीदों के साथ वहां पहुंच जाता है। आगे बढ़ते हैं। ढोलक जो लगी बजने तो वहां सबको हुआ वजद। जो ही उस उर्स में ढोलक बजने लगी तो वहां सब पर वजद तारी हुआ, एक ऐसी कैफियत तारी हुई कि इंसान जो है वो आपे से बाहर हो गया, अब वो मस्त मलंग हो गया। जो ही वहां डोल है, जो ही वहां कवाली शुरू हुई, जो ही वहां नगमा शुरू हुआ, ढोलक जो लगी बजने तो वहां हुआ सबको वजद। कोई कूदे, कोई रोदे, कोई नारा जना है, कोई इस वजद में, इस मस्ती में जब मस्त हो गया बंदा, कोई रो रहा है, कोई कूद रहा है, कोई नारा दे रहा है अल्लाहु अकबर, या कोई और पुकार रहा है। फिर वहां जब ढोलक बजती है तो सब पर जुनूनी कैफियत तारी हो जाती है, कोई फिर कूदता है, कोई रो पड़ता है, कोई नारा देता है। बेताल हुए शेख जो टक वजद में आकर, लेकिन अचानक से जो ये शेख साहब है, मौली साहब है, पीर साहब है, वो भी अचानक से आउट ऑफ कंट्रोल हो गए, बेताल हो गए, है ना। वो ताल और सुर है ना, ये म्यूजिकल, वो कुछ म्यूजिक में कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं या म्यूजिक के लिए कुछ चीजें अज्जा होते हैं जिनका हमने ख्याल रखना पड़ता है। अब यहाँ बेताल से मुराद क्या है, आउट ऑफ कंट्रोल। वो वजद तारी हुआ, लेकिन वो ज्यादा ही कुछ तारी हुआ इस पर। बेताल हुए शेख जो टक वजद में आकर, शेख साहब पर भी सर क्या कहते हैं इसको, वजद तारी हो गया, मस्त हो गए शेख साहब भी, ऐसी हरकतें कर रहे हैं। सरगोशी में फिर बदउसूली का बयां हुआ। सरगोशी, लोग आपस में, हाँ, एक दूसरे के साथ बात करें, अरे भाई देखिए मौली साहब, अरे भाई देखिए शेख साहब को क्या हुआ, ये तो कुछ ज्यादा ही कर रहे हैं, तो आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। बदउसूली यानी उन्होंने उसूलों को ही तोड़ा। शायर कहता है कि जब शेख यानी मजहबी पेशवा भी वजद में आकर बेताल हो जाते हैं तो लोग उनकी पीठ पीछे उनकी बदउसूली और रियाकारी के किस्से सुनाते हैं। यानी अब उलमा और सूफिया की इज्जत भी बाकी नहीं रही, उनकी हरकत खुद उनके मकाम को, यानी ऐसी हरकत उन्होंने किए, मौली साहब, सूफी साहब, पीर साहब, शेख साहब ने ऐसे हरकत किए, दैट्स वाई कि लोग अब उनकी रियाकारी करते हैं, लोग कानापूसी करते हैं, लोग सरगोशियों में मसरूफ है कि भाई देखो ये क्या कर रहा है मौली साहब, अरे भाई ये तो मुफ्ती साहब है, ये तो शेख साहब है, ये तो खुद आउट ऑफ कंट्रोल हो गए, ऐसे तो नहीं होना चाहिए। आराम से कटने का सुना तूने कुछ अहवाल। शायद सवाल करता है कि आराम से जिंदगी गुजरने का कोई रास्ता है तो वो कहाँ है, अब बताओ। कोई आराम से नहीं है, चाहे शेख साहब हो, मौली साहब हो, उस्ताद हो, शायर हो, घोड़ा चलाने वाला हो, ताजिर हो, कोई भी हो। अब आप मुझे बताओ कि क्या कोई सवाल किया था ना पहले, अंदर के उस सौदा ने उसको सवाल किया था, क्या दिल्ली में कोई क्या है, कोई आराम से जिंदगी गुजार रहा है। अब ये कह रहा है आराम से कटने का सुना तूने कुछ अहवाल, क्या कोई ऐसा तरीका है, आपने कुछ सुना कि भाई कैसे हम आराम से जिंदगी गुजार सकते हैं, कोई ऐसा रास्ता है। वो कहता है
کہ اگر کوئی طریقہ یا صورت ایسی ہو جس سے انسان کی فکری اور ذہنی پریشانی کو ختم کر لیا جائے اور دل کو سکون مل سکے تو وہ کہاں ہے؟ بتاؤ بھائی کوئی ایسا کام جس سے ہمارے ذہن کو سکون ملے لیکن دنیا سکون کی جگہ جمعیت خاطر، لوگوں کی خاطر کوئی صورت ہو کہاں ہے؟ بتاؤ مجھے کوئی ایسا طریقہ، کوئی ایسا کام جس سے انسان کو سکون ملے۔ آرام سے کٹنے کا سنا تو نے کچھ احوال۔ دنیا میں تو آسودگی، سکون ہے، آسودگی سے مراد ہے بیٹا سکون۔ دنیا میں تو آسودگی رکھتی ہے فقط نام۔ یہ جو ہم دنیا میں کہہ رہے ہیں کہ بھائی اس چیز میں سکون ہے، اس چیز میں اطمینان ہے، غلط ہے۔ یہ بس ایک نام ہے، یہ بس ایک لفظ ہے۔ عقبا میں، آخرت میں، قیامت میں یہ رکھتا تھا کوئی اس کا نشان ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ قیامت میں شاید سکون ملے گا، آخرت میں شاید سکون ملے گا۔ شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں آسودگی یعنی سکون و آرام صرف ایک نام کی چیز ہے، حقیقت میں یہ کہیں موجود نہیں۔ البتہ آخرت میں ایسی آسودگی موجود ہے جو کوئی نیک عمل کرنے والا شخص ہوگا اپنے ساتھ لے کر جاتا ہے، یعنی جو جنت میں جائے گا وہ سکون میں ہے، جو نیک عمل کرے گا اسی کو سکون ملے گا۔ سو اس پہ تائکن، لیکن اس پہ یقین، تائکن مطلب یقین، ٹرسٹ، بھروسہ کسی کے دل کو نہیں ہے۔ کسی کو یہ بھی ہمارا ایمان ہے ہی نہیں ایسا کہ بھائی شاید پتہ نہیں ہمیں وہاں سکون ملے گا کہ نہیں۔ اس پر بھی ابھی آخر پر بھی ابھی یقین اٹھ چکا ہے۔ یہ بات بھی گوینداہی کا محض گمان ہے، یہ بس ایک گمان ہے۔ کیا ہے؟ یہ بس ایک بات ہے، یہ بس ایک خیال ہے۔ کیا؟ محض گمان، مطلب ایک اندازہ ہے، وہ بھی محض گمان کی بنیاد پر کہتے ہیں، یعنی ایمان کمزور ہو گیا ہے، دنیا داری غالب آ چکے ہیں۔ کیا کہہ رہے شاعر؟ شاعر کہتا ہے اب تو آخرت کے سکون پر بھی کسی کا یقین نہیں ہے۔ تو سچ بھی ہے نا، کس کو یقین ہے، کس کو ایمان ہے کہ بھائی ہمیں آخرت میں سکون ملے گا؟ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ وہاں راحت ملے گی، وہ بھی محض گمان کی بنیاد پر کہتے ہیں۔ اب ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں بھائی شاید تو یہاں پر شرک کر رہا ہے، یہ کیا بول رہا ہے، یہ کیا بول رہا ہے؟ لیکن نہیں یار، جواب کچھ اور ہے، جواب آگے ہے۔ اس اعتبار سے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں غلط بات کر رہا ہے، لیکن جواب کچھ اور ہے۔ یہ کہہ رہا ہے بھائی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں راحت ہے، لیکن وہ بھی گمان لگا رہے ہیں، ان کا اندازہ بھی صحیح نہیں ہے۔ وجہ یہی ہے کہ ایمان کمزور ہو گیا ہے اور دنیا داری غالب آ چکی ہے، اسی لیے ہمیں اس چیز پر پورا یقین نہیں ہے۔ یہاں فکر معیشت، اب جواب ہے اس کا، دنیا میں سکون کیوں نہیں ہے، دنیا میں آرام کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ یہاں ہمیں فکر معیشت ہے، روزگار۔ بھائی مجھے پیسے کمانے ہیں، ماں باپ کے خواب پورے کرنے ہیں، بہن بھائی کے خواب پورے کرنے ہیں، اپنے خواب پورے کرنے ہیں، اپنا عیال چلانا ہے، گھر بار چلانا ہے۔ تو سب کو یہی فکر ہے نا بھائی، اس پیٹ کی فکر سب کو ہے، اس نفس کی فکر سب کو ہے، یا فکر معیشت، کیونکہ دنیا میں ہمیں روزگار کا مسئلہ ہے۔ اور تو وہاں دگ دگے حشر، خوف، دگ دگا کہتے ہیں خوف کو، حشر کہتے ہیں قیامت کو، ٹھیک ہے، عقبہ کو۔ دنیا میں ہمیں معیشت کی فکر ہے، روزی روٹی کی فکر ہے، اور قیامت میں ہمیں خوف ہوگا، قیامت کا ہمیں خوف ہوگا کہ بھائی پتہ نہیں یار ہم جنت میں جائیں گے کہ جہنم میں جائیں گے۔ آسودگی ہر فیصد، آسودگی ہر فیصد، نہ وہ یہاں ہے نہ وہاں ہے۔ یہ جو آسودگی ہر فیصد سے مراد ہے سکون اور آرام۔ یہ سکون اور آرام جو ہے نہ یہ ہمیں یہاں ملے گا نہ یہ ہمیں وہاں ملے گا۔ وہاں اس لیے نہیں ملے گا کیونکہ ہمارے اعمال ایسے نہیں ہیں، وہاں اس لیے نہیں ملے گا کیونکہ ہمارا ایمان ویسا نہیں ہے، ہمارا ایمان کمزور ہے اور ہم پر دنیا کی محبت جو ہے وہ غالب آ چکی ہے۔ تو شاعر یہی کہہ رہا ہے یہاں اگر فکر روزگار ہے تو وہاں دوزخ سے بچنے کی فکر ہوگی۔ اس طرح انسان کو کبھی آسودگی اور اتنا نہیں مل سکتا، وہ ہمیشہ بے سکونی رہتا ہے۔ تو یہ اس پہلے سوال کا جواب ہے جب اس نے کہا تھا کہ کیا کوئی دلی میں ایسا شخص ہے جس کو سکون اور اطمینان ہے؟ تو اس نے کہا کہ بھائی دنیا میں ہی کوئی ایسا شخص نہیں ہے، دنیا میں ہی سکون نہیں ہے، کیونکہ دنیا میں ہمیں کمانے کی فکر ہوتی ہے، روزی روٹی کی فکر ہوتی ہے، آخرت میں ہمیں ڈر ہوگا۔ ارے بھائی اگر ہمارے اعمال اچھے نہیں تھے تو اللہ میاں ہمیں پکڑیں گے، تو اللہ میاں کی پکڑ جو ہے ان بطش ربک لشدید، اس کی پکڑ تو، اللہ کی پکڑ تو کافی سخت ہے۔ تو اس چیز کا خوف ہے، تو گویا یہی چیز ہوا کہ وہ ہمیشہ بے سکون ہی رہتا ہے، یعنی دنیا میں انسان جو ہے، انسان کو کیا نہیں ملے گا؟ راحت و سکون نہیں ملے گا۔ تو اس طرح سے یہ قصیدہ بھی مکمل ہوا۔ قصیدہ میں ہم دیکھ سکتے ہیں اس میں کچھ کوشچن ہیں، دیکھیے سودا نے اس قصیدے میں جن پیشوں کا ذکر کیا ہے ان کی فہرست۔ سودا نے اس قصیدے میں شعر عاشق میں جن پیشوں کا ذکر کیا ہے، دیکھیے وہ کیا ہے۔ سپاہ گیری بیٹا ہے نا، شاعری کا پیشہ، درویشی کا پیشہ، فقیری کا پیشہ، سوداگری، امامت یعنی مولوی صاحب،
दर्स व तदरीस यानी उस्ताद के पेशा, इनका जिक्र हुआ है, ये क्वेश्चन आता है, ये आ सकता है। ठीक है, शेर आशुब से क्या मुराद है बेटा? शेर आशुब एक सिनफ शायरी भी है, याद रखना, जिसको मैंने आपको कहा था, इसमें उस शहर का जिक्र होता है जो बदहाल हो, जिस पर कोई हमला हुआ हो, जिनकी हालत खराब हो। शेर आशुब एक सिनफ शायरी है जिसमें किसी शहर के हालत जार, बदहाली, समाजी नाइंसाफी या मुआशरती मसाइल को बयान किया जा सकता है या किया जाता है। इसके बाद एक इस कसीदे को शायर ने शेर आशुब क्यों करार दिया है? अच्छा, इस कसीदे में यहां पर हुआ है, इस कसीदे में सौदा ने शहर दिल्ली की हालत यानी 1857 की बगावत के बाद कितनी खराबी हुई और अंग्रेजों ने अपना गुस्सा खास तौर पर दिल्ली शहर पर उतारा और इसे तबाह बर्बाद किया, और इसी तबाही का इजहार करने के लिए सौदा ने एक कसीदा लिखा और इस तबाही का हाल मुख्तलिफ पेशों के हवाले से बयान किया गया और इस नज़्म का नाम शेर आशुब रखा गया, क्योंकि दिल्ली पर बार बार हमला हुआ। 1857 जो रिवॉल्ट हुआ था उस पर फिर उसके बाद फिर अंग्रेजों ने जो यहाँ पर जो मसाइल क्रिएट किए, यहाँ पर जो मुसलमानों की हालात या तमाम जो भी दिल्ली में चाहे मुसलमान हो चाहे किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले हों, तो उसकी जो हालात बयान यहाँ पर किए हैं, वहाँ की जो नाइंसाफ़ी हुई थी, वहाँ पर जो हालात अबतर हुए थे, तो उस चीज़ का जिक्र किया। इसी के बलबोते पर फिर उन्हें इसका नाम शेर आशुब रखा। तो इसी के साथ हमारा आज का जो बेटा सबक है वो मुकम्मल होता है। मुझे उम्मीद है कि आप सबने समझा होगा। फिर मैं आखिर में बताऊंगा, याद रखना, इसमें आपको शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आते हैं, इसमें आपको एक शेरी बंद आ सकता है, क्योंकि इनमें ही ज़्यादा इनमें ही आता है और शॉर्ट टाइम क्वेश्चन आते हैं, बाकी तशरीह इसमें से नहीं आती है। बाकी ये नोट वोट आप याद मत करो, इनके पहले ही 5 चैप्टर जो भी नोट है उसमें असनाफ के नोट हैं, ऑथर्स के नोट हैं, चाहे समरी हो, वो सब आप वही से कर लेना। मजीद मालूमात के लिए आप जेके बोसवाला का व्हाट्सएप ग्रुप या जेके बोसवाला की जो टेलीग्राम की चैनल है वो आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हो। तो इसी के साथ बेटा आप सबकी जहमत तमाम दीजिए इजाजत।